दोस्तों, कफ सिरप हम लोग सब पीते हैं। क्यों? क्योंकि सर्दी, जुकाम, खांसी, इस कंडीशन में आपका प्रैक्टिशनर, आपके डॉक्टर साहब हमेशा आपको कफ सिरप लिखते हैं। लेकिन अभी क्या हो रहा है, सरकार ने कुछ कफ सिरप की जांच करी, उसमें 2160 के समथिंग कफ सिरप की सैंपल्स है ना, घटिया सैंपल आई है। लास्ट ईयर आपने देखा होगा लगभग 89 बच्चों की डेथ हुई है कफ सिरप पीने के बाद। ये आंकड़े क्या दर्शाते? आप कोई भी कफ सिरप पीते हो ना, तो उसके बारे में आप प्रॉपर एनालिसिस कर लीजिए। आप किसी के बहकावे में, या कोई आपको पिता है, कोई बताता है कि यार ना मैंने वो कफ सिरप पी है, उसके बाद में है ना मेरा कफ या मुझे खांसी थी वो बिल्कुल सही हो गया है, तो क्या आपको उस पर भरोसा करना चाहिए? व्हाट यू थिंक? आप क्या सोचते हो? क्या सोचते हो आप उस बारे में? क्यों? क्योंकि ये है ना कफ सिरप का खेल है ना, काफी बहुत ही बड़ा हो रहा है। क्यों? क्योंकि अगर अपन नॉर्मल वे में बात करें ना, तो कफ सिरप बनाना कोई खेल, मतलब खेल हो गया है आजकल। अपन जो नॉर्मल अपन दूध से है ना दही बनाते हैं, छाछ। जो कोई भी प्रैक्टिशनर आप जिससे दवा लिखवाते हैं ना, आप उसको गुस्सा आएगा, आप पूछोगे इस तरह के उटपटांग क्वेश्चन, लेकिन पूछना लाजमी है। आप पैसा पे कर रहे हो मेरे भाई, और पैसा दे रहे हो, आप उसके आप हेल्थ उसको सौंप रहे हो। कहाँ का पढ़ाई का है, कहाँ के मतलब पढ़े लिखे आदमी का, समझ ली ना। तो आपको क्या करना है, हर बार क्वेश्चन पूछना है। और आप ना हो सके तो आप ना सर्टिफिकेशंस के बारे में पूछिए। गवर्नमेंट ने आजकल क्या किया है, कोई भी जो मैन्युफैक्चरर दवा बनाते हैं ना, उस दवा की जांच के लिए गवर्नमेंट अथॉरिटी ने एक लेबोरेटरी बना रखी है, गवर्नमेंट एनालिसिस। उसमें अगर उसका सर्टिफिकेशन पास है तो ही वो फॉर्मुलेशन मार्केट में आ जाएगी। बाकी है ना, उस फॉर्मुलेशन की कोई वैल्यू नहीं है, वो किसी काम की नहीं है। तो आप है ना, अगर इस तरह की कोई कफ सिरप उसमें लेते हैं, तो आप डेफिनेटली आपको ना अपने डॉक्टर साहब से पूछना चाहिए। आपको अपने डॉक्टर साहब से परामर्श किए बिना आप कोई भी दवा ना लीजिए। क्यों? क्योंकि हेल्थ इज द वेल्थ। अगर आपकी हेल्थ सही नहीं है तो आप क्या कर पाओगे? किस काम के रह जाओगे? आप किसी काम के नहीं रह जाओगे। तो किसी भी तरह की कोई भी दवा आप लेते हैं, तो आप अपने डॉक्टर साहब से परमिशन लीजिए, आप डॉक्टर साहब से रिक्वेस्ट करिए, उसके बारे में उसके साथ में पेम्पलेट आता है ना, वो पर्ची को पूरे अच्छे से पढ़ लीजिए। उसके बाद में आप दवा लेंगे तो आप इतने अच्छी केयर कर पाएंगे खुद की हेल्थ की सेफ्टी कर पाएंगे, उसका कोई आप रिजल्ट प्रिडिक्ट नहीं कर पाओगे, क्योंकि हेल्थ इज द वेल्थ। सो आपका दोस्त डॉक्टर जीवन साइन ऑफ करता है, और मिलेंगे नए वीडियो में नए किसी दवा के एनालिसिस के साथ में। थैंक यू सो मच। जय हिंद, जय भारत।